सुनाएं। ये बात केवल लड़कों के लिए है। जब आप लोग पैदा हुए थे तो आपके घर में खुशियां मनाई गई थी, इसलिए कि जब बड़ा होगा तो कमाएगा, कमा के घर में लाएगा। ये संघर्ष आपको करते रहना पड़ेगा जब तक आप कामयाब नहीं हो जाते, और आप केवल तब तक ही अकेले हो जब तक आपकी कोई नौकरी नहीं लग जाती है, सक्सेस नहीं हो जाते। जिस दिन आपका सिलेक्शन हो गया, जिस दिन आप कामयाब बन गए, आपके घर वाले भी, आपके रिश्तेदार भी, पड़ोसी भी, और वो भी हो सके तो आपके साथ वापस आ जाएंगे। इसलिए ख्वाहिश ये मत रखो कि दुनिया आपकी तारीफ करेगी या जमाना आपकी खूबी ढूंढेगा। आपके घर वाले आप पे नाज कर सकें, बस इतना काफी है। अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो मेरे कहने से एक काम करो। सबसे पहले पढ़ाई करते समय जो फोन है, या तो इस